क्रिकेट को भी इसी की तरह सर्दी हो चुकी है, इन्फेक्शन फैल चुका है, तो मैं आपको ट्रीटमेंट बताता हूँ और मैं करके भी दिखाता हूँ। हेलो गाइस, ये मेरे घर का कोको है, इसको भी हो गई है सर्दी, तो आज हम लोग करने जा रहे हैं इसका ट्रीटमेंट। इसके लिए आपको मेडिकल से एक सेपोडियम करके आएगा, एक ये दवा लेके आने का, और एक ये सिप्ला कंपनी का रहेगा सिट्रीजन, ये आपको नॉर्मल मेडिकल पे मिल जाएगा। तो ये और एक ड्रॉपर 0.5 ml पिलाने का अगर छोटा बच्चा है तो। और ये स्टार्टिंग की सर्दी होती, जब थोड़ा थोड़ा मतलब इन्फेक्शन स्टार्ट होता है तभी ये ट्राई करना है। अगर ज़्यादा हो जाएगा तो आप डॉक्टर को ही कंसल्ट करें इसके लिए। तो आज हम इनको पिलाने जाएंगे, पहले आराम से पहले कोको लगा देंगे। पहले इसको लगा ले। ये भी बनवा देना और नया भी ले लो भाई, नया तो मिल भी नहीं। देखिए 0.5 ml मैंने भरा।